जय जगन्नाथ फ्रेंड्स। आज एक नुआ भिडियो रे आपन को स्वागत जनाऊँगी। आपण माने जो मो एटा देखुचंती दयापूर्वक जदि सब्सक्राइब करना सब्सक्राइब कर दिंतु। आ जो माने सब्सक्राइब कर अशेष धन्यवाद। आ सेमानकर सपोर्ट मते निहाती जरूरी। आसंतु आरंभ करिबा। भात सजना शाग आउ मुग देकी गोटे कराई चड़चड़ी भाया। यहाँ देखु सजना फूल पियाज आलू आउ टमाटो देकी चड़चड़ी बनाई। मूला भजा डाली आउ अंडा करी। तो आसतु गोटे गोटे स्टार्ट करवा। तार केमती लगुच टेस्ट मु आपन को जनाऊँगी। रेडी के सजना फूलर करवा यहाँ बहुत भल लगे। गोटे अलग टाइप टेस्ट भल लगे। तापर आपन को देखा सजना शाग और मुग डाली तार कॉम्बिनेशन रे जो बनाई ये गोटे अलग टेस्ट। आर स्वाद भी बहुत बढ़िया एवं एटा हाइजेनिक आपन जानुवे। हरड़ डाली धनिया पत्र ताऊपर दिखाई। ये हरड़ डालटा भल लगे। देखो मूला भजा देखो अंडा करी संगे स्टार्ट करवा। पूरा बोबाल है। आपण मैंने देखले सब कंडीशन सब कॉम्बिनेशन रे ये बेस्ट है सबुठ। मूला भजा पूरा बढ़िया टे क्रंची टाइप रही बढ़िया लगुच। ये जो से झोलटा झोलटा गोटे मस्त है पूरा। आज पूरा हाइजेनिक खाना और बहुत बढ़िया स्वाद होइछि। लेंबू पकते भूली थी। ये लंका भी गोटे गोटे पड़ जाता कि तार स्वादटा आउ टे डिफरेंट है। लेंबूटा चिपुड़ी तो अलग टाइप रही है ना।
ଡାଲି ଟିକେ ଗୋଳିଦେବା। ଏ ଦେଖନ୍ତୁ ଡାଲି ଆଉ ଅଣ୍ଡା। ଶାଗ, ଏ ଶାଗରେ ଯେଉଁ ପଡ଼ିଛି ମୁଗ ଡାଲି, ଶାଗରେ ମୁଗ ଡାଲି ପଡ଼ିଛି ପ୍ଲସ୍ ରସୁଣ ଟମାଟୋ ପକେଇକିରି ଘର ତିଆରି ଦେଶୀ ସୁସ୍ୱାଦୁ ଖାଦ୍ୟର କୌଣସି ଜବାବ ନାହିଁ। ମୁଁ ଆପଣଙ୍କୁ ଡେଲି ଏମିତି ନୂଆ ନୂଆ ମେନ୍ୟୁର ଦେଖେଇବି। କାଇଣ୍ଡଲି ମୋତେ ସେୟାର ସବସ୍କ୍ରାଇବ୍ କରନ୍ତୁ, ଲାଇକ୍ କରନ୍ତୁ, ଆଉ ଆପଣଙ୍କୁ କେମିତି ଲାଗିଲା କମେଣ୍ଟସରେ ମଧ୍ୟ ଜଣାନ୍ତୁ। ଜୟ ଜଗନ୍ନାଥ।